तो आज हमारे पास में ये बोरिंग मशीन के बारे में आए हैं। कौन सी प्लेट होती है, इसे काटना है, अंदर काटे हमने ये पूरी ऐसे ये कटेगी ऐसे, इसे काटते यहाँ पे वेल्डिंग हो गई वाली प्लेट ऐसे, ये काटती वाली प्लेट वेल्डिंग मार देंगे ऐसी। ये करके ये फंसा है।